सोलापूर येथील स्वागत नगर येथे महिलेची निर्घुणपणे हत्या आरोपी पती हत्यासह पोलीस ठाण्यात हजर लोकसोबत मराठी न्यूज अजमेर शेख दिनांक पंधरा सोलापूर यात मिळालेली माहितीनुसार काल चौदा एप्रिल दोन हजार चोवीस रोजी रात्री सव्वा दहा वाजण्याच्या सुमारास स्वागतनगर सोलापूर येथे आरोपी सैफन मोदीन शेख वयवर्ष एकोणपन्नास यांनी त्यांची पत्नी यास्मीन हिने मला तू सत्तर हजार रुपये कधी देणार आहेस मला देणेकरांचे फोन वारंवार येत आहेत तू मला पैसे नाही दिले तर मी तुझ्या घरी येऊन गोंधळ घालून तुला व तुझ्या घरच्यांना सोडणार नाही ना, अशी धमकी देऊन पती सैफन यांच्या कानाखाली मारल्याने पती सैफन हात चिडून आजूबाजूला कोणी नसल्याचं पाहून आपल्या डाव्या कमरेला खोचून ठेवलेला चाकू बाहेर काढून पत्नी यास्मीन हिच्या उजव्या गालावर मानेवर वार केला त्यानंतर चाकूने दुसरा वार तिच्या डाव्या बाजूकडील पोटात केला चाकूने पत्नी यास्मीन हिचे दोन्ही हातांच्या मनगटाच्या नसा कापून ती मयत झाल्याची खात्री झाल्यानंतर सैफन यांनी आपली पत्नी यास्मीन हीच ज्या चाकूने वार केले तो चाकू घेऊन एमआयडीसी पोलीस ठाणे येथे हजर झाला म्हणून तपास सहकारी पोलीस निरीक्षक चंदन शिवे हे करत आहेत आरोपी सैफन यास गुर नंबर व कलम दोनशे तेवीस ऑब्लिक दोन हजार चोवीस भादवी तीनशे दोन भारतीय हत्यार कायदा कलम चार ऑब्लिक 25 नुसार गुन्हा दाखल झाला आहे मेरे बहन को रात को सागर नगर में मेरे जो भैजान है शेख उन्होंने मेरे बहन को वहाँ बुलाकर चार पाँच जने मिलकर उनको मेरे बहन को मारे जान से मारकर सके घर में मारे उसको घर में मारकर बाहर रोड पर लाकर कर फेंके और मेरे भाईजान उसमें हैं और दो जने उनके जो जो जुड़वा इनके उन्होंने दो जने और दो जने जेन्स हैं चार पाँच जने मिलकर मेरे बहन को मारकर सके कितने बजे वहाँ रात।, रात को डेढ़ बजे के आस तुमको क्या मालूम नहीं पड़ा, पड़ा है मेरे को रात को पौने बारह साढ़े बारह बजे मालूम पड़ा है मेरे को ऐसी एक बात ऐसी भी बोलकर मेरी भांजी वहाँ पुलिस से लेकर गई थी उनके घर पास जिसका भी मर्डर हुआ उनकी बेटी पुलिस लेकर गई थी वहाँ लेकर जाने के बाद वहाँ पर बॉडीज मिली थी अरे अनेक कहा सौगत नगर में चाहिए आ, जो मर्डर करे वाले उन्होंने स्वागत नगर में रहते हैं इन्हों का है जो मर्डर उन्होंने कहा पातिर चौक में हम सब साथ में रहते हैं और उसको अकेले नहीं मारी लिए तीन चार जने मिलकर मारे लिए उसको फिर आज मैं कैसा कि इसको कॉल आया था क्या इसको मेरे भांजी को कॉल आया था कि ऐसा ऐसा मेरी भांजी पुलिस लेकर गई थी वहाँ पर पुलिस लेकर जाने के बाद मेरे भांजी वहाँ देखी उसको कि मेरे बहन की ऐसा ऐसा वहाँ पर लाश गिरी लगी और कल मेरे अम्मी दोपहर में मेरे, मेरे अबा आए थे घर पर की अक्कल को तो फ्रेंड की एंगेजमेंट है लेकर जाता बोलकर लेकर गए थे बारह बजे पाँच बजे मेरे अम्मी का वीडियो कॉल आया था मेरे को वहाँ इंगेजमेंट नहीं थी सिर्फ आजू बाजू घना जंगल ही था इंगेजमेंट ठीक नहीं उधर और फोन भी नहीं थे फिर मेरे अम्मी का कॉल आया मेरे को पौने ग्यारह बजे मेरे को स्वागत नगर पर लेकर जा रहे झगड़े कर रहे हैं दोनों वाइफ को मिलाने के बाद लेकर जा रहे लेकर गए फिर मेरे अम्मी का कॉल नहीं कटा कॉल चालू ही था कॉल चालू में दोनों के तीनों उनके दोनों भी वाइफ उनके साथ झगड़े कर रहे थे मेरे अम्मी के साथ मेरे अब्बा भी मेरे अम्मी को मार रहे थे मारने के बाद है ना मेरे अम्मी के रोने की आवाज़ है बस मैं डरी थोड़ा डरने के बाद है ना वो कॉल कटवा और मोबाइल स्विच ऑफ करे उन्होंने लेकर उसके हाथ में से मैं सवा बारह तक उधर गए तक उनके घर में कौन भी नहीं थे और जब तक मैं वहाँ गई उन्होंने मार कर फेंके थे और खुद पुलिस चौकी में जाकर बैठे थे मैं अम्मी ने तुम्हारे फोन लगा में क्या बोले गए ऐसा क्या आ, बात? रो रहे थे मारे बाद मेरी अम्मी की आवाज है कि मेरे को इधर लाकर ऐसा मारते क्या बोलकर मेरी अम्मी रोए कुछ बताए नहीं ऐसा बोले तो कुछ क्या उनके हाथ में से उतना बोलने के बाद उन्होंने मोबाइल छीन कर स्विच ऑफ कर लोकसबूत मराठी न्यूज बहुत चैनल ल सब्स्क्राइब करा व बेल आइकॉन प्रेस करा